السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته محترم ومكرم ناظم اجلاس معزز علماء کرام سامعین اعزام نوجوان ساتھیوں پردہ نشین میری ماں اور بہنوں آج میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ہے فتنے کے دور میں ہم اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں تربیت اولاد کا مسئلہ یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے لیکن آج کے ترقی یافتہ دور میں جب چھوٹے چھوٹے بچے بڑی مہارت کے ساتھ موبائل چلاتے ہوں مغربی تہذیب کا اثر پوری دنیا پر ہو ایسے ماحول میں اور ایسے حالات میں تربیت اولاد کا مسئلہ تھوڑا سا اور سنگین ہو جاتا ہے معاملہ یہ ہے کہ بچوں کا دماغ یہ ایک سفید کاغذ کی طرح ہوتا ہے بچپن میں جو پڑھیں گے جو لکھیں گے جو سنیں گے یہ چیزیں ان کے ذہن میں نقش ہو جاتی ہیں اور ان کی زندگی کے آخری مرحلے تک یہ چیزیں ان کے ذہن میں باقی رہتی ہیں یہ بچے صرف ہمارے مستقبل نہیں ہیں بلکہ یہ بچے اس امت کے مستقبل ہیں اس قوم کے مستقبل ہیں میرے بھائیوں میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے میں سیدھے سیدھے آپ کو اپنے موضوع سے جوڑنا چاہ رہا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا أي إيمان والو قوا أنفسكم وأهليكم نارا تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو وقودها الناس والحجارة وہ جہنم جو اتنی خطرناک ہوگی جس جہنم کے اندر انسان اور پتھر ہوں گے جو جہنم ڈیزل سے نہیں جلے گی جو جہنم پٹرول سے نہیں جلے گی جو جہنم مٹی کے تیل سے نہیں جلے گی بلکہ وہ جہنم اگر جلے گی تو انسانوں سے جلے گی اور پتھروں سے جلے گی علیہا ملائکۃ غلاظ شداد اس جہنم کی نگرانی کرنے والے اس جہنم کی دیکھ بھال کرنے
करने वाले उस जहन्नम के जो दारोगा होंगे, जो फरिश्ते होंगे, वो फरिश्ते बड़े सख्त मिजाज होंगे, वो किसी के साथ कोई नरमी नहीं करेंगे, वो किसी के साथ कोई तरह का मामला नहीं करेंगे। वो यफ़अलूना मा युअमरून, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के वो फरिश्ते वही काम करेंगे जो काम करने का उन्हें हुक्म दिया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला अपने फरिश्तों को जो काम करने का हुक्म देगा वही काम वो करेंगे। वो फरिश्ते किसी भी सूरत में अपने मालिक की, अपने मौला के, अपने परवरदिगार की नाफरमानी नहीं करेंगे। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी माओ बहनों, जरा गौर की इस आयत करीमा के मफहूम पर। आज दुनिया के अंदर अगर हमारी निगाहों के सामने हमारी औलाद को दुनिया के आग में छोड़ दिया जाए, कोई ऐसा बाप नहीं, कोई ऐसी माँ नहीं जो अपनी निगाहों के सामने दुनिया के अंदर अपनी औलाद को जलता हुआ देखना बर्दाश्त करे। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अल्लाह तबारक व तआला यही पैगाम दे रहा है। ऐ मेरी उम्मत के लोगों, अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमा रहा है, ऐ मेरे बंदो, कल कयामत के दिन अगर तुम दुनिया के अंदर अपनी औलाद को सही रास्ते पर नहीं लाओगे, अगर दुनिया के अंदर अपनी औलाद को सीधे रास्ते पर नहीं लाओगे, तो कल कयामत के दिन तुम्हारी निगाहों के सामने तुम्हारी औलाद को जहन्नम में डाल दिया जाएगा, तुम बर्दाश्त कैसे करोगे। इसलिए बच्चों की तरबियत, बच्चों को नेक बनाना, बच्चों को सालेह बनाना, बच्चों को सीधे रास्ते पर लाना, ये हर माँ बाप की जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिन। ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुम में से हर आदमी राई है, तुम में से हर आदमी जिम्मेदार है, व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिन, और हर आदमी से उसकी जिम्मेदारी के ताल्लुक से कल कयामत के दिन सवाल किया जाएगा। हर आदमी से उसकी जिम्मेदारी के बारे में कल कयामत के दिन सवाल किया जाएगा, पूछा जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा, ऐ मेरे बंदे, तू अपने घर का जिम्मेदार था, तू अपने गांव का जिम्मेदार था, तू माशरे का जिम्मेदार था, तू समाज का जिम्मेदार था, तेरे गांव में, तेरे घर के अंदर इतनी बेहाली कहां से आ गई। अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा, ऐ मेरे बंदे, तू दुनिया के अंदर अपने घर का जिम्मेदार था, अजान के कलिमात की आवाज तेरे घर में आया करती थी, कामयाबी के लिए आओ, तू नमाज पढ़ने के लिए तो जाया करता था, लेकिन तेरा बेटा मोबाइल में मशगूल रहा करता था, तेरी बेटी मोबाइल में मशगूल रहा करती थी, तेरा बेटा नमाज नहीं पढ़ता, तेरी बेटी नमाज नहीं पढ़ती, तेरी बीवी बेनमाजी, तेरे बच्चे बेनमाजी, तेरे घर का माहौल इतना खराब क्यों बन गया। अल्लाह तबारक व तआला कल कयामत के दिन हर इंसान से सवाल करेगा, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिन। मेरे भाई और दोस्तों, आज इस दुनिया के अंदर हम लोगों का जैसा तरह से जिंदगी है, जिंदगी गुजारने का जो मॉडल है, आज बाप अपनी औलाद की उस तरह से टाइम निकाल नहीं पा रहा है जिस तरह से निकालना चाहिए। इंसान कस्बे माश के लिए अपने घर बार को छोड़ करके, अपने वतन को छोड़ करके परदेश चला जाता है, बाप दुकान पे चला जाता है, जब तक बाप सोता रहता है बच्चा स्कूल चला जाता है, शाम को जब बाप दुकान से अपनी ऑफिस से वापस आता है तब तक बच्चा सो चुका होता है, बाप और बेटे के दरमियान बहुत ज्यादा मुलाकात नहीं हो पाती। ऐसे माहौल में तरबियत औलाद का मसला बाप के कंधों से कहीं ज्यादा माँ के कंधों पर आयद हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है माँ की जात एक मदरसा है, माँ की जात एक स्कूल है। अगर घर के इस मदरसे के निजाम को सही कर लिया जाए, दुनिया का निजाम सही हो जाएगा, औलादें सही हो जाएगी, नस्लें सही हो जाएंगी। इसीलिए अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, तुम कहुल मरातु लि अरबा लिमा लिहा वलि जमालिहा वलि दीनिहा वलि हसबिहा फज़कर बिज़ाति दीन। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, किसी औरत से शादी की जाती है वो आमतौर से चार चीजें देखी जाती है, औरत की ईमानदारी देखी जाती है, उसके खानदान को देखा जाता है, उसकी खूबसूरती देखी जाती है, उसकी दीनदारी देखी जाती है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, फज़कर बिज़ाति दीन, अरे अपने लड़कों की शादी करने वालों, अरे अपने घर में पैदा होने वाली नस्लों के लिए
लगाने वालों तुम अपने घर में नेक माँ लेकर के आओ, नेक बीवी लेकर के आओ, नेक बहू लेकर के आओ, इससे जब तुम्हारे घर के अंदर नेक माँ रहेगी, तुम्हारे घर के अंदर नेक बहू रहेगी, तो जो नस्लें पैदा होंगी वो अपनी औलाद को दीनदार बनाएगी, वो अपनी औलाद को शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाला बनाएगी, वो अपनी औलाद को नमाज पढ़ने की तलकीन करेगी, वो अपनी औलाद को कुरान मजीद की तिलावत करने की तलकीन करेगी। इसीलिए कहा जाता है कि नेक माँ के बगैर औलाद की सही तरबियत मुश्किल है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मा मिन मौलूदिन इल्ला युलद वलल फितरा फअबवाहु युहदानिही औ युसरानिही औ युमज्जसानी। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, हर पैदा होने वाला बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है, दीन तौहीद पर पैदा होता है, दीन इस्लाम पर पैदा हुआ करता है, या तो मजूसी बना देते हैं। मेरे भाई ये बात समझना बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। जिस तरीके से आज मुस्लिम घराने में बच्चे पैदा हो रहे हैं, उसी तरह गैर मुस्लिम के घर में बच्चा पैदा हो रहा है, उसी तरह यहूदी के घर में बच्चा पैदा हो रहा है, उसी तरह ईसाई के घर में बच्चा पैदा हो रहा है, मगर बच्चा जो दुनिया के अंदर आँख खोलता है और अपने वालिदैन को अपने घर वालों को आमतौर से जिस दीन और जिस शरीयत को मानने वाला पाता है उसी शरीयत के मुताबिक वो भी आमतौर से जिंदगी गुजारने वाला बन जाता है। इसीलिए कहा जाता है औलाद को बिगाड़ना, औलाद को संवारना, औलाद की सही तरबियत देना ये हर माँ बाप की जिम्मेदारी है। औलाद अगर बिगड़ती है तो उसका सबसे बड़ा जिम्मेदार उसका बाप है, उसकी माँ है, उसके घर के दीगर अफराद है। मेरे भाइयों, लेकिन एक चीज याद रहे, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपकी मुकम्मल कोशिश के बावजूद, आपके अंतक मेहनत के बावजूद, आपकी बहुत ज्यादा कद्दोकाविश के बावजूद आपका बेटा आपकी बेटी इस रास्ते पर ना आए। मुमकिन है ऐसा हो, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस तरीके से दुनिया के अंदर जन्नत के इंसानों को पैदा किया है, उसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम के लिए इस दुनिया के अंदर इंसानों को पैदा किया है। अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वलौ शिना ला अतैना कुल्ल नफ्सिन हुदाहा वलाकिन हक्कल कौल मिन्नी लअमलअन्ना जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नास अजमईन। अगर हम चाहते तो सारे के सारे लोगों को हिदायत के रास्ते पर ला करके खड़ा कर देते, लेकिन ये मेरा फैसला है कि मैं जहन्नम को उसी तरह से भरूंगा जिस तरह जन्नत को भी भरूंगा। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया के अंदर जिस तरह से जन्नत के इंसानों को पैदा किया है, उसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम के लिए इंसानों को पैदा किया है। वरना आप देख लीजिए, नूह अलैहिस्सलाम जैसे अजीम मर्तबत पैगम्बर 950 साल तक अपनी कौम को दीन की दावत दे रहे हैं, 950 साल तक अपनी कौम के लोगों से कह रहे हैं, या कौमी बुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरू, ऐ मेरी कौम के लोगों तुम एक अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के अलावा कोई माबूद बहक नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई पूजा योग नहीं है, अपनी पेशानी झुकाओ तो अल्लाह के सामने झुकाओ, औलाद मांगो तो अल्लाह से मांगो, रिस्क रोजी का इंतजाम करने वाला, मर्ज से शिकायत करने वाला, सारी चीजों का जिम्मेदार अल्लाह रब्बुल आलमीन है, इसलिए इबादत का हकदार अल्लाह रब्बुल आलमीन है। 950 साल तक अपनी कौम को दीन की दावत देते रहे, मगर अपने बेटे को हिदायत के रास्ते पर नहीं ला सके। बड़ी कोशिशें की, बहुत मेहनत किया, अपने बेटे को समझाते रहे, ऐ मेरे बेटे आ जा, मेरी दावत को कबूल कर ले, मगर चूंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके बेटे की हक में हिदायत पढ़ा लिखा नहीं था, इसलिए नूह अलैहिस्सलाम की बात को उसने नहीं समझा। मामला ये है, नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के लोगों को दीन की दावत देते रहे, जब उनकी कौम अपनी सरकशी, अपनी जुल्म और अपनी सरकशी से अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ दूसरों को शरीक करने से जब नूह अलैहिस्सलाम की कौम बास नहीं आई, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह मैंने अपनी कौम को रात दिन तेरे दीन की दावत दी है, अल्लाह इनका जुल्म ये है, इनकी सरकशी ये है, ये परवरदिगार ये मेरी दावत को कबूल करने के बजाय अपने कानों में उंगलियां डाल लेते हैं, रुई डाल लिया करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला इनके ऊपर अपना अज़ाब नाज़िल कर दे। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ऐ मेरे पैगंबर, ऐ नूह कश्ती तैयार करो और उस कश्ती में वो तमाम लोग सवार हो जाएंगे जो आपके ऊपर ईमान लाने वाले होंगे, ऐ नूह कश्ती तैयार करो, कश्ती
के अंदर बैठने वाला शख्स कामयाब होगा, तूफान की लहरें आएंगी, मेरी तरफ से जो अजाब आएगा उस अजाब से उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। बोले सलाम अपने बेटे से कह रहे हैं, या बुनैया कर माना, अरे मेरे बेटे तू मेरे साथ मेरी कश्ती पर सवार हो जा, और अरे मेरे बेटे तू काफिरों के साथ ना जा, अरे मेरे बेटे तू घाटा उठाएगा, अरे मेरे बेटे तू खसारा उठाएगा। उनका बेटा जवाब देता है, आला मिनल माँ, मेरे अप्पू आप मुझे कश्ती में सवार होने की बात कह रहे हैं, अरे मेरे अप्पू मुझे आपकी कश्ती के ऊपर सवार नहीं होना है, अरे मेरे अप्पू आप कह रहे हैं अल्लाह की तरफ से अजाब आएगा, अल्लाह की तरफ से लहरें आएंगी, अरे मेरे अप्पू अगर आपकी बात सच्ची भी हो जाए, अगर अजाब आ भी जाए तो मैं पहाड़ के ऊपर चढ़ जाऊंगा, पहाड़ मेरी हिफाजत करेगा, अरे मेरे अप्पू मुझे आपकी कश्ती पर नहीं आना, मैं पहाड़ के ऊपर चढ़ जाऊंगा और पहाड़ पर चढ़ जाने के बाद मेरी हिफाजत के लिए पहाड़ काफी होगा। बोले सलाम कहते हैं आला लासिम यौम इल्ला मन रहिम, अरे मेरे बेटे आज अल्लाह के अज़ाब से कोई बचाएगा नहीं, अरे मेरे बेटे आज अल्लाह के अज़ाब से तेरी कोई हिफाजत नहीं करेगा, आज अल्लाह के अज़ाब से वही बचेगा जिस पर अल्लाह तबारक व तआला रहम करेगा, अरे मेरे बेटे आज मेरी कश्ती पर सवार हो जा, अरे मेरे बेटे आज पर सवार नहीं होगा, ऐ मेरे बेटे यकीन मान ले तू घाटा उठाने वालों में से हो जाएगा। कुरान ने नशा की था, अभी बाप और बेटे के दरमियान बातचीत चली रही है, वहाला बैनहुम अल मौजूद फकान मिन अल मुग्रकीन, कुरान ने नशा की था, बाप और बेटे के दरमियान अभी बातचीत चली रही है, तूफान की लहरें आ गई, तूफान की मौजें आ गई और नूरे सलाम की आंखों के सामने उनका बेटा डूब रहा है। मेरे भाइयों मेरी माओ बहनों बताना ये चाह रहा हूँ कि कभी कभी आपके अंदर कोशिश के बावजूद, आपकी बहुत ज्यादा कोशिश के बावजूद आपका बेटा हिदायत के रास्ते पर नहीं आ सकता है, इसके लिए हमें करना क्या है वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बता दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर जो नेक बंदों की तारीफ की है, जो अल्लाह ताला से दुआएं किया करते हैं, वल्लदीन यकूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन व जअलना लिल्मुत्तकीन इमामा, जो लोग अल्लाह ताला से दुआएं करते रहते हैं, ऐ अल्लाह तू मेरी बीवी को, मेरी औलाद को, मेरी आंखों की ठंडक बना, व जअलना लिल्मुत्तकीन इमामा, और अल्लाह की मुझे मुत्तकियों का इमाम बना, अल्लाह मुझे इस लायक बना कि मैं तेरे दीन पर चलूं, अल्लाह मुझे इस लायक बना कि मैं तेरी इबादत करता रहूं, अल्लाह मुझे इस लायक बना कि मेरी औलाद, मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरी बीवी, मेरे घर के दूसरे लोग मुझे तेरी इबादत करते हुए देखे, अल्लाह वो लोग मेरे नशे कदम पर चलते हुए तेरी इबादत किया करें। पता क्या चला? पता ये चला कि तरबियत का एक उसूल ये भी है कि बाप अपने आप को मुत्तकी बनाए, बाप अपने आप को परहेजगार बनाए, बाप अपने आप को अल्लाह वाला बनाए। मेरे भाई और दोस्तों, जो बाप खुद नमाज ना पढ़ता हो, जो बाप फजर की अजान हो रही हो और खुद काबे खरगोश में खड़ा हुआ हो, किस मुंह से अपनी औलाद से कहेगा कि बेटे नमाज पढ़ो, किस मुंह से अपने बेटे से कहेगा कि तूने नमाज क्यों नहीं पढ़ी। जो माँ कपड़े पहनने के एतबार से या बाहर घूमने के एतबार से शरीयत की तमाम हुदूद की पामाली करती हो, वो माँ कैसे उम्मीद रख सकती है कि उसकी बेटी बाहया बन जाएगी। जो माँ खुद फैशनेबल ड्रेस पहनती हो, वो कैसे तवक्को और उम्मीद रखती है कि उसकी बेटी फैशन वाले ड्रेस नहीं पहनेगी, इस्लामी लिबास पहनेगी, पर्दा करेगी, अल्लाह उसके रसूल के बताए हुए तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारेगी, कैसे उम्मीद रख सकती है। इसलिए इंसान को चाहिए कि पहले अपने आप को सुधारे, अपने आप को अल्लाह वाला बनाए, फिर औलाद की तरबियत के लिए अल्लाह ताला से दुआएं करता रहे। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया, वामुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, ऐ लोगों तुम अपने अहलोयाल को नमाज पढ़ने का हुक्म दो, वामुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, अपनी औलाद को नमाज पढ़ने का हुक्म दो, वस्तबिर अलैहा, और खुद नमाज पाबंदी से पढ़ो, पहले अपने आप को नमाजी बनाओ, फिर उसके बाद अपनी औलाद को नमाज पढ़ने की तलकीन किया करो, अतअमुरूना नास बिलबिर्री वतनसौना अनफुसकुम वअंतुम तत्लूना किताब फला ताकिबून। अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है, अरे लोगों, क्या तुम लोगों को
भलाई का हुक्म देते हो वो तुम सौ नाम को सब मरते आप तो बुला देते हो वान तुम कतलून किताब आलर की मामला ये है कि तुम खुद कुरान की तिलावत करते हो तुम खुद कुरान पढ़ते हो और तुम अपने आप को बुला देते हो सदा कातिलून क्या तुम अकल नहीं रखते पता ये चला मेरे भाइयों पहले हम दीन की दावत है अपने आप को भी दीन के पैराए में ढालने की कोशिश करें हम खुद नमाज पढ़े अपने घर वालों को नमाज पढ़ने की तलकीन करें अपने औलाद को नमाज पढ़ने का हुक्म दें अपने बीवी बच्चों को अपनी बहनों को अपने भाई और बाप को नमाज पढ़ने के लिए उबारा करें भाइयों तरबियत औलाद के लिए माँ मुत्तकी और परहेजगार बनना है ये माँ ऐसी जात है जिसने इस दुनिया के अंदर इमामों को पैदा किया है आज दुनिया इमाम बुखारी को जानती है आज दुनिया इमाम मुस्लिम को जानती है आज दुनिया इमाम इब्ने तैमिया को जानती है मगर इमाम बुखारी को इमाम बुखारी बनाने में इमाम मुस्लिम को इमाम मुस्लिम बनाने में शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह को इब्ने तैमिया बनाने में उनकी मां का बहुत बड़ा रोल रहा है मेरे भाइयों माँ कैसी होती है आइए देखिए उम्मे सुलैम रज़ियल्लाह तआला अन्हा का नाम हर एक ने सुना होगा अनस बिन मालिक रज़ियल्लाह तआला अन्हु की माँ छोटे से बच्चे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने बेटे को लेकर के आती हैं अल्लाह के नबी ये मेरा बेटा अनस है अल्लाह के नबी ये मेरा छोटा बच्चा है अल्लाह के नबी मैं चाहती हूँ कि आप इसे अपने पास रखिए और आप इसे अपनी खिदमत का मौका दीजिए अल्लाह के नबी मेरा बेटा जब आपके पास रहेगा मेरा बेटा जब आपके साथ रहेगा तो आपकी आदत को देख करके आपके अखलाक को देख करके आपके अमाल को देख करके मेरा बेटा भी उसी तरह से बनने की कोशिश करेगा अल्लाह के नबी मेरा बेटा जब आपको देखेगा अल्लाह की इबादत करते हुए मेरा बेटा जब आपको अच्छा अमल करते हुए देखेगा तो आपको देख करके मेरा बेटा भी उसी सांचे में डल जाएगा मेरी प्यारी माँ बहनों मेरे भाइयों गौर करो कहाँ ऐसी माएं जो अपने बेटे को दीन की तालीम देना चाहती हो कहाँ ऐसी माएं कहाँ ऐसे बाप जो अपने बेटे को दीन का दाई दीन का आलिम और हाफिज कुरान बनाना चाहती है आज बच्चा जैसे उम्र को पहुंचता है किसी स्कूल में भेजा जाए आज का मुसलमान आज का मेरा भाई आज की मेरी बहन अपने बेटे का रुख इंग्लिश और बोर्डिंग स्कूलों की तरफ करा देती है मामला ये होता है मेरे प्यारे भाइयों अपने बेटों को दीन की तालीम दिया करो अपनी औलाद को दीन की तालीम दिया करो अपने बेटों को कम से कम इतनी तालीम दो कि दीन की बुनियादी चीजें वो सीख सके आज इंसान मर जाता है दीनी तालीम से दूर रखने का नुकसान क्या है मैं बताना चाहता हूँ मेरे भाइयों मेरी माओ बहनों आपका बेटा इंजीनियर बन गया आपका बेटा डॉक्टर बन गया आपका बेटा कतर में सऊदी में बड़े पैसे कमा रहा है आपका इंतकाल हो गया आपके इंतकाल की खबर आपके बेटे तक पहुँचती है वहाँ से भागा भागा आपके जनाजे में शरीक होने आ रहा है आपको मिट्टी देने के लिए आ रहा है मगर आप अपने बेटे को दीन की तालीम नहीं दी है बुनियादी तालीम से रोशनास नहीं कराया है आपका बेटा प्रदेश से दूसरे मुल्क से और दूसरे देश से आ रहा है मगर आपके बेटे को जनाजे की दुआ याद नहीं है आपका बेटा आज बाजे अपने सीने पर खड़ा हुआ है मगर आपका बेटा आपके मफरत की दुआएं नहीं कर सकता है मेरे भाइयों मेरी माओ बहनों ऐसी दौलत किस काम की आप अपने बेटे को इंजीनियर बनाओ डॉक्टर बनाओ दीनी तालीम के साथ सिर्फ तालीम दो मगर पहले भी ये तालीम को तवज्जो होनी चाहिए कम से कम आपके बेटे को इतना पता हो जाए सोने के असकार क्या है उठने के असकार क्या है सुबह के असकार क्या है शाम के असकार क्या है खाना खाने से पहले खाना खाने के बाद कौन सी दुआएं पढ़ी जाएंगी और नमाज का तरीका क्या है बुनियादी तालीम से अपने औलाद को रोशनास कराओ फिर डॉक्टर बनाओ इंजीनियर बनाओ जो बनाना हो वो बनाओ मेरे भाइयों अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत कैसी की थी बस यही बता करके अपनी बात को खत्म करना चाहूंगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार बेटियां उनमें से फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अल्लाह के नबी बड़ी मोहब्बत करते हैं वो फातिमा जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने कहा था फातिमा ये मेरे जिस्म का टुकड़ा है फातिमा ये मेरे जिस्म का हिस्सा है अल्लाह के नबी अपनी प्यारी बेटी फातिमा के पास रोजाना जाया करते थे रोजाना अपनी प्यारी बेटी फातिमा से मुलाकात के लिए जाया करते थे एक दिन अल्लाह के नबी अपनी आदत के मुताबिक अपनी बेटी के घर जा रहे हैं अल्लाह के नबी अपनी बेटी के घर के दरवाजे से दरवाजे के बाहर से ही वापस आ जा रहे हैं नाराज होकर के वापस आ रहे हैं हजरत फातिमा को पता चला मेरे पुआए जो नाराज होकर के चले गए हैं अपने शोहर हजरत अली को बुलवाती हैं और कहती है जाओ मेरे पुआ नाराज होकर के चले गए हैं जाओ पता लगाओ मां
वाक्य है जो मेरे अब नाराज होकर के चले गए। भागे भागे आए, ऐ अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सुना है आप हमारे घर आए थे, दरवाजे के बाहर से आप नाराज होकर के वापस चले आए। अल्लाह के नबी ने कहा हाँ। कहे अल्लाह के नबी माजरा क्या है, सबब क्या है, वजह क्या है? जवाब दिया, ऐ अली मैं अपनी बेटी के दरवाजे के पास पहुंचा, राई तो अलादा भी हासिल ब्रह्मोशिया, मैं अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा के दरवाजे पर एक मरकश पर्दा लटकते हुए देखा, मारी वरी दुनिया, जब मैंने अपनी बेटी को दुनियादारी नहीं दिखाई, जब मैंने अपनी बेटी को दुनिया की तारीफ नहीं दी, फिर मेरी बेटी कब से दुनियादार बन गई। अरे जाओ अपनी बीवी से कह दो, मेरी बेटी से कह दो, जब तक पर्दा लटकता रहेगा कायनात कायमा मोहम्मद रसूलुल्लाह तेरे घर नहीं आ सकता। अरे अली जाओ मैं अपनी बीवी से और मेरी बेटी से कह दो पर्दा हटा दे, जब तक वो पर्दा लटकता रहेगा तब तक मैं नहीं आऊंगा। मेरी माँ बहनों मेरे भाई को गौर करो, आज हम इतने बेगैरत हो चुके हैं, आज हमारी गैरत इस कदर खत्म हो चुकी है कि हम अपनी बेटियों के लिए वो कपड़े खरीद करके ला रहे हैं जिन कपड़े में शरीयत की मुखालफत हो रही है, ऐसे निकाब और ऐसे बुरके आज हमारी माँ और बहनें पहन करके घूम रही है, जो बुरके फसाद को जीनत का जरिया और जीनत का सबब बन रहे हैं। मेरे भाइयों तरबियत करो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के तरीके से, और याद करो अपने बेटों को तरबियत देते हुए अपने बेटे को नसीहत करते हुए लुक्मान हकीम ने क्या कहा था, वही कहा लुक्मान इब्नी ही वो ऐसे या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। जब लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत करते लुक्मान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा था, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे बेटे तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करना, इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, ऐ मेरे बेटे लेकिन शिर्क ये सबसे बड़ा गुनाह है। मेरी चीज अपने बेटों को तौहीद का पैगाम पहुंचाएं, तौहीद की दावत दें, आयत बताएं। उसके बाद कहा या बुनैया इन्नहा इन तकुम मिसला हब्बतिन मिन खरदलिन फरबुन बिसफीसतिन और फी समावाति और फिल अर्ध, या नबी अल्लाह ऐ मेरे बेटे तुम कोई भी काम करोगे चाहे वो पहाड़ों में हो कहीं भी हो, बड़ा अमल हो या छोटा अमल हो, दिन के उजाले में तुमने कोई काम किया हो, रात की तारीकी में तुमने कोई काम किया हो, अल्लाह तबारक व तआला कल कयामत के दिन उसे सबके साथ मिलाएगा। और कहा ऐ मेरे बेटे तुम नमाज पढ़ते रहो, भलाई का हुक्म दो, बुराई से लोगों को मना करते रहो, और जो भी मुसीबत जो भी परेशानी जो भी तकलीफ है इस पर सब्र करते रहो, और ऐसे ही नसीहत करते हुए कहा था ऐ मेरे बेटे तुम गाना रवी इख्तियार करो, तुम बहुत ज्यादा करके ना चला करो और अपनी आवाज को बस किया करो। मेरे भाई इस तरीके से नसीहत हमें अपने औलाद को करने की जरूरत है, हम सबको इस बात की जरूरत है कि हम अपनी औलाद को दीनी माहौल और दीनी माशरे में ढालने के लिए कोशिश करें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से फरियाद भी करते रहें, अल्लाह से तौफीक भी मांगते रहें, क्योंकि कोई भी चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक के बगैर होने वाली नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को अपने औलाद की सही तरबियत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको दीन के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला सबको ईमानदार बनाए, दीनी माहौल में ढाल दे, आमीन। रब्बुल आलमीन اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته